Smoke my back, who smoke my ओ भाई सोशल मीडिया भी ना एक अलग ही बसड़ है। मुझे कुछ नहीं पता कि कौन सी चीज कब ट्रेंड में आ जाए। हाँ, इस लड़की ने डांस भी अच्छा किया है और वीडियो भी अच्छी बनाई है, लेकिन बहन जो खांसने का कौन सा ट्रेंड होता है। सही बात है। Smoke my back, who smoke my हाँ मर जाओ सालो खांस खांस के। तुमने ना बहन चो कतई नाक में दम कर रखा है, मानो कि कोई ट्रेंड नहीं बल्कि पूरे सोशल मीडिया पर दमे की बीमारी फैल गई हो। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। Smoke my back, who smoke my भाई अगर ऐसे ही चलता रहा ना तो वो दिन दूर नहीं जब सोशल मीडिया पर पादने का भी ट्रेंड आ जाएगा। Smoke my back, who smoke my यही नहीं, अभी और सुनिए। Smoke my back, who smoke my वैसे यार एक मिनट, तुमने कुछ नोटिस किया? ओए होए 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 होए, मतलब कि यार ट्रेंड के साथ बंदे ने अपनी फीलिंग भी शो कर दी। एहे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। अरे जब लिस्ट में नाम लिखवा ही लिया है तो छोटे बड़े से क्या डरना है भाई, बाकी सब तो देखा जाए, हमें तो बस ट्रेंड फॉलो करना है। I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me